अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि जानते हैं मैं आपका दोस्त बशीर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2021 मॉडल 125 जो टोटल ही क्या लेंगे अप्लाइड है 21 के पिछले मंथ में निकला हुआ है और क्या लेंगे कुछ किलोमीटर चला हुआ है। जिस बाइक को चाहिए वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अभी उसे नंबर नहीं लगा हुआ ऊपर सीधे जो भाई लेगा उसी के नाम का नंबर भी लग जाएगा। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू जो मेरी वीडियो वगैरह देखते हैं और जिन्हें अच्छी लगती है वो मेरे कमेंट्स वगैरह में नंबर वगैरह ले सकते हैं और शॉप का भी पूछ सकते हैं। और जो भाई मेरे चैनल पे न्यू है जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया वो मुझे सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन पे हल्का सा पुश कर दें जो कि तमाम माल आने वाली वीडियो मेरी आप सब भाइयों तक आ सकें। वालेकुम। जैसे कि मैं आपको बता रहा था 2021 मॉडल 125 मैं अभी आपको रिव्यू करवाता हूँ। ये देखें, ये 2021 मॉडल 125 है। ये देखें 1300 कुछ किलोमीटर चला हुआ है। टोटल जाने ना ब्लैक कलर में है। ये देखें टोटल जानी है ना 21 मॉडल 125 है। थोड़ा सा जिस भाई ने लिया था हल्का सा मॉडिफाई किया हुआ। ये देखें रिम के ऊपर भी देखें टेपिंग करवाई है। टोटल जानी है ना 2021 मॉडल 125 ये पिछले मंथ निकला है। देखेंगे सभी इंजन की चिट भी लगी हुई है। टोटली न्यू अगले ये देखें अगले चक्के पे भी स्केटिंग की है। प्लेटफॉर्म है। ये देखें अभी नंबर भी नहीं लगा ऊपर रसीदें हैं। जो भाई लेना चाह रहा हो उसके नाम की रसीदें भी कट जाएंगी और नंबर भी उसी के नाम का लग जाएगा। 2021 मॉडल 125 टोटली जेन्युइन है। ये देखें चैन नंबर पे उसकी पिंग हुई है। टोटली न्यू बाइक है। लेकिन मैं अभी आपको फ्रंट से भी दिखाता हूँ। फ्रंट से जिस भाई को चाहिए वो मुझसे रब्ता कर सकता है और कमेंट्स में शॉप का पूछ सकता है, मैसेज वगैरह कर सकता है। ये मिल जाएगा 1,20,000 में।